ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ 550ਵੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉਤਸਵ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਇੱਕੋ ਸਿੱਖ ਨਾਮਕ ਜਿਹੜੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਬਦਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਲੈਵਲ ਹੈ ਬੜਾ ਹਾਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਵੀ ਇਸ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਲੈਵਲ ਨੂੰ ਘੱਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਬਦਲਣਾ ਪੈਣਾ। ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਉਹ ਇੱਕ ਯੋਜਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਉਹ ਯੋਜਨਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕਨਾਲ ਦੀ ਕੋਠੀ 'ਚ 550 ਰੁੱਖ ਲਗਾ ਕੇ ਵੀ ਕੋਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜੰਗਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਿੱਥੇ ਰਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਜੰਗਲ ਕੋਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਆਮ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਏਸੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਸ ਕੋਠੀ ਨੂੰ ਠੰਡਾ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਚਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਜਲੀ ਵੀ ਹੋਰ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕੋ ਸਿੱਖ ਦੇ ਅਧਿਆਕਸ਼ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਆਈਡੀਆ ਕਿੰਨਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਅਤੇ ਇਸ ਆਈਡੀਏ 'ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਪਾਏ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤੱਕ 550 ਰੁੱਖਾਂ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ 58 ਜੰਗਲ ਲਗਾ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 43 ਜੰਗਲ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ 99% ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਇਹਨਾਂ ਜੰਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਏ ਗਏ ਨੇ ਉਹ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਗਏ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪਲਾਂਟੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 90% ਬੂਟੇ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਇਸ ਢੰਗ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ 99% ਜਿਹੜੇ ਬੂਟੇ ਨੇ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਢੰਗ ਕੀ ਆ ਜਿਸ 'ਚ 99% ਸਾਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਮਿਲ ਗਈ? ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਮਿਆਵਾਕੀ ਟੈਕਨੀਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਜਪਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਡਿਸਕਵਰ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਵੀ 1 ਸਕੁਅਰ ਮੀਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਦੇ ਬੂਟੇ ਲਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਾਲ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ? ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜੇ 200 ਗਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ 550 ਬੂਟਾ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹਰ ਸਕੁਅਰ ਮੀਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਬੂਟੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੇ ਜੇ ਬੂਟੇ ਲਗਾਓਗੇ ਸਰਵਾਈਵ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਦੇ ਬੂਟੇ ਲਗਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇਟਿਵ ਸਪੀਸੀਜ਼ ਨੇ, ਨੇਟਿਵ ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਆਤ ਅਲੋਪ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਿਰਫ 13 ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਅਲੋਪ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਬੂਟੇ ਮੰਗਵਾ ਕੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਬੈਂਕ ਬਣਾਉਣਾ ਪਿਆ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਨਰਸਰੀ ਖੋਲ੍ਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ 200 ਗਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ 550 ਰੁੱਖ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ 35 ਤੋਂ 40% ਦੀ 40 ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਦੇ ਰੁੱਖ ਇਕੱਠੇ ਇਕੱਠੇ ਲਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਸਿਰਫ 13 ਸੀਗੀਆਂ, ਜਦ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 13 ਸੀਗੀਆਂ, ਜਦਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਰੁੱਖ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹੋ ਉਹ 35 ਤੋਂ 40 ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰੁੱਖ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀ 65 ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਜੋ ਰੁੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਹਨ ਪਰ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸਫੇਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਔਰਨਾਮੈਂਟਲ ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਰੁੱਖ ਉਹੀ ਲਗਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਨੇਟਿਵ ਨੇ, ਤਾਂ ਹੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਇਹ ਉਪਜਾਊ ਬਣੇਗੀ, ਇਹਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਉਪਜਾਊ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇਹ 65 ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 35 ਤੋਂ 40 ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਹਰ ਜੰਗਲ 'ਚ ਲਗਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਬੀਜ ਬੈਂਕ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨਸ ਤੱਕ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਨੇ ਬਚ ਜਾਣਗੇ। ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਰੁੱਖ ਆਪਣੇ ਆਪ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਾਇਓਡਾਇਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ, ਕਈ ਕਿਸਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਟਿੱਡੇ ਮਕੌੜੇ ਜੀ, ਕੀੜੇ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜੁਗਨੂ ਹੈ ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਤਿਤਲੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਪਰ ਇਹ ਰੁੱਖ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਟਰੈਕਟ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀਵਿਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੀ ਹਾਂਜੀ ਆਹ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਕਈ ਪੰਛੀ ਨੇ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਆਹ ਵੀਰ ਨੇ ਫੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਈ ਕਿਸਮ ਦੇ ਟਿੱਡੇ ਮਕੌੜੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਪੰਛੀ ਨੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਕਿਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਲਗਾਏ ਨੇ ਜਾਂ ਇਹ ਜੰਗਲ ਲਗਾਏ ਨੇ, ਇਹ ਪੰਛੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਾਪਸ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਮਤਲਬ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੰਗਲ ਲਗਾਏ ਨੇ ਇਹ ਉੱਥੋਂ ਖਿੱਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ? ਹਾਂਜੀ, ਕਈ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖਿੱਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਜੰਗਲ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਾਹਰ ਵੀ ਲਗਾਏ ਨੇ, ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ 'ਚ ਲਗਾਏ ਨੇ ਅਤੇ ਜਾਂ ਹੁਣ ਉੱਧਰ ਹਰਿਆਣੇ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਲਗਾਏ ਨੇ, ਜੋਧਪੁਰ ਲਗਾਏ ਨੇ, ਕਈ ਫੋਟੋਆਂ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਕਈ ਫੋਟੋਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜੰਗਲਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਿਤਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ 550 ਰੁੱਖ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਜਾਓ 550 ਤੋਂ 600 ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, 50 ਬੂਟੇ ਤਿਤਲੀਆਂ ਅਤੇ ਪੰਛੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹੋਰ ਲਗਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਨਿਯਮ ਹੈ ਕਿ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਤਾਂ ਹਰਿਆਲੀ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣਾ, ਇਹ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸ਼ੁਰੂ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦਾ ਦੇਖਿਆ।
200 फुट च जिहड़े तुसीं 550 रुख लगाते हो, इन्हां नूं किन्ना टाइम चाहिए डिवेलप होने लई, किन्ना टाइम चाहिए जदों ये पीक ते पहुँच जाते हैं? दूजा इस दे नाल सानूं की फायदे ने? देखो मैं तां असीं आप हैरान हुंदे आ, असीं हुण जा के चरणार्थल जगह हैगी है जिथे असीं जंगल लगाए ने, जिहड़े भी जंगल च चले जाओ ना जी, तीन तीन चार चार महीनों के 15-15, 20-20 फुट आ, मेरा वीर इत्थे वरिंदर सिंह है, आ जिहड़े ने ये जंगल क्रिएटर ने, जंगल मेकरस ने, इन्हां नूं पुछ लो कि हर जंगल दे विच चार महीनों बाद जाओगे तो 20 फुट तो घट तुहानू बूटे नज़र ही नहीं आने, जिहड़े जिन्हां दी उचाई जिथे जानी चाहिए है, क्योंकि चार किस्म के शरब्स होंदे ने, हाँ जी, फिर मिड लैवल के होंदे ने, फिर कैनपी लैवल के होंदे, इन्हां सारे वक्रे वक्री ग्रोथ हुंदी है, पर कमाल दे पत्ते भी बहुत वड्डे वड्डे हुंदे ने। ते जिहड़ी सब तो खुशी वाली गल है कि ये जिहड़ी बूटियां दी जिहड़ी जिहड़ा जड़ां ने वह थले जाके पानी दे तल नूं उपर लैके आउंदे ने, तो टैंपरेचर भी घटाउंदियां ने, पानी दे तल नूं उपर लैके आउंदे ने, प्रजातियां सरवाइव करदियां ने, कीड़े मकौड़े अट्रैक्ट करदियां ने, पंछी आउंदे ने। मैनूं दसो भी इहदे च नुकसान किस गल दा? ते सब तो जिहड़ी खुशी दी गल है भी पानी भी घट तौण देना पैंदा, अद्धा घंटा पानी सवेरे देना, अद्धा घंटा पानी शाम नूं देना, ते अद्धा लीटर पानी पर बूटे नूं चाहिदा, जो 600 लीटर दे विच तुसीं सवेरे शाम इन्हां बूटियां नूं पानी दे के, जे हुण तुसीं टावें टावें बूटे लगाओगे तो पानी देण लगी तुसीं थक जाओगे, तुहानूं टैंकर लैना पैना, होर जाना पैना, उहदे च रिसोर्सिज है, पेट्रोल है, होर काम है, इहदे विच तुसीं उत्थे ही शावर दे नाल पानी दे देना सवेरे अद्धा घंटा सवेरे शाम, ते 98% सर्वाइवल है। सो धरती दा तापमान ठीक करदा, उपजाऊ बणाउंदा धरती नूं, ते खास करके बायोडाइवर्सिटी अट्रैक्ट करता, बीजा का बैंक बनता है, खर्चा भी घट हों। दसो हूँ किस गल का ये सानू तो मैंने फायदा ही फायदा नज़र आता, ये तो जित ही जित हैगी। डॉक्टर साहब, इको सिख इस मामले च की बेनीफिट दिंदी है या लोगों को कितना अट्रैक्ट करती है, उस कुछ सहयोग भी करती है, इससे कितना खर्चा आता? देखो ये खर्चा तकरीबन जिहड़ा पिंड वाले ने जां जिहड़ा भी जिथे भी होस्ट ग्रुप हैगा, भावें स्कूल है, कॉलेज है, गुरुद्वारा, उन्हां नूं 200 गज जमीन मुहैया करनी पैंदी है, ते उहदी फेंसिंग वो आप करदे ने, ते उस तो बाद जिहड़ा तकरीबन खर्चा हैगा 75,000 तो लैके 1.25 लाख रुपए का खर्चा हैगा, जिहदे विच JCB लियाणी पैंदी है, क्योंकि सारी मिट्टी कढ के बाहर कढ के उहदे विच तूड़ी रूड़ी राइस हस्क पा के फिर उन्होंने बैड तैयार किया जाता, फिर बूटे लिया जाते, फिर बूटे जोड़े असी पालते हैं, असी वो बूटे उत्थे लैके आने, फिर साढ़े जोड़े फॉरैसट मेकरस ने उत्थे जाके 3 दिन स्पेंड करते हैं। सो इस सारे का खर्चा 75,000 तो 1.25 लाख का है। कई जोड़े पिंड वाले ने आप कम कर लिया, उन्होंने फिर 30-35 हज़ार के सारा रुख जो जंगल लग जाता है। सो असी 30-35 हज़ार तो जोड़े तीन बंदे जाके उत्थे जाके नाल हैल्प करनगे, दिन का खर्चा, उन्होंने रहन सहन का, आन जान का खर्चा, ये सारा मैंने 30-35 हज़ार के हर एक जंगल, जे पिंड वाले जमीन तैयार कर लन, रूड़ी तूड़ी ले आन, ते नाल JCB ले आन, ते नाल जमीन दे दन, ते फेंसिंग कर दन, ये काम बड़े सस्ते ढंग नाल कीता जा सकदा। ते मैं एक भी बेनती होर करां तुहाडे नाल, असीं जे एक छबील लगाउने आ, कोई भी छबील, जे भावें तो 50 बंदिया नूं पाणी छकाउण वाला छबील होवे, वह 50,000 तो लैके 1.25 लाख तो घट छबील नहीं लग सकती, पंडाल लगाओगे, बोर्ड लगाओगे, होर कर करा के 1.25 लाख तो घट कोई छबील नहीं लगती। तो हुंदा की है कि एक वेरी तुसीं पानी पियाउणे, तुसीं एक लंगर लगाउने हो, तुसीं भावें 200-250 बंदिया नूं लंगर छकाउने हो, तो 1.25 लाख रुपए का तुहाडा खर्चा आ जाता, तो तुसीं वह भी तो पैसे मंग मंग के इकट्ठे करके पिंडां वालियां तो लोग लैके भी लंगर बनाउने हो, तो एक डंग की रोटी छकाउने हो। तो वीरों ते भैणों, जे यही 75,000 तो लैके 1.25 लाख का तुसीं एक जंगल लगा लिया इकट्ठिया करके, तो वह जंगल ने तो 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, सदियां तक सारे लोगों को सुख का साह देना, धरती नूं बचा लेना, तुहाडे बच्चों के बच्चों नूं भी चंगी हवा देने दे विच उन्हें रोल अदा करना। सो इस काम दे विच तां किसी नूं पिछे हटना ही नहीं चाहिए, पैसे करके नहीं हटना चाहिए, होर तो मैनूं कोई नज़र नहीं आता तरीका क्यों ना कोई करे। तो सारे हरेक पंजाबी नूं, हरेक सिख नूं ये अपने अपने इलाके दे विच जंगल लगाने चाहिए ने, और छेती लगाने चाहिए ने। लोग सामने क्यों नहीं आ रहे डॉक्टर साहब? जदों इन्ना सारा कुछ हैगा, तुसीं भी सारा कुछ करन नूं तैयार हो, तो फिर लोग क्यों पिछे हट रहे हैं? उहदा कारण यह है जी, भी सानू भी जदों असीं शुरू कीता सीगा तो लोगों को यह विश्वास नहीं हैगा, क्योंकि हुण तक की होया कि असीं ये जिहड़े बूटे लगाउण दा अभियान शुरू करदे आ, बड़े जोरदार तरीके नाल इहदे अनाउंसमेंट्स हुंदियां ने, फोटो खिचाईआं जांदियां ने, बूटे तावां तावां ते लगाए जांदे ने, जंगले भी लगाए जांदे ने, ते हुण तक दा जिहड़ा रैकर्ड है, भावें किसी भी वालों लगाया हैगा रैकर्ड, ये तुसीं जाके इस रिसर्च कर लो, 90% जिहड़े बूटे सरवाइव नहीं करते हैं, जिहड़े दूजे लोग लगा रहे, जिन्हें भी लगाए जा रहे हैं।
मैं दूजे किसी की भी नहीं, मैं कहना जिथे मर्जी जाके रिसर्च कर लो 90% बूटे बचते ही नहीं है, जां तो वो जंगले जड़े ने अमली लै जाते हैं, हाँ जी, जां वो जड़े पंछी पशु कट के लै जाते, पशु वढ़ खा जाते हैं, जां लोग वढ़ के लै जाते रुख। सो जिहड़ा सर्वाइवल ऑफ जिहड़ा वो हैगा वो है ही नहीं। सो ये जिहड़ा ढंग तरीका हैगा, सो इस करके लोगों का अविश्वास है, लोग विश्वास नहीं करते भी ये कोई रुख लगाने वाला कहड़ा कोई वधिया कोई फायदा तो होना नहीं। हुण साडे कोल रिजल्ट नहीं निकलना भी जिहड़ा असीं खर्च भी करिए, टाइम भी बर्बाद करिए, जगह भी देिए, उसका रिजल्ट नहीं आना। हुण जिहड़ा साडे कोल, असीं हुण पक्के पैरीं गल कर रहे हैं, हुण साडे कोल रिकॉर्ड है, असीं 58 इदां दे रुख अपना जंगल लगा चुके हैं। मेरे वीर मेरे नाल ने, वीर चरण सिंह जी तुसीं इत्थे आओ, इन्हां ने महाराष्ट्र दे विच जंगल लगाया जिहदे विच 80,000 रुख लगाए ने, ते 80,000 रुख इस वेले सारे दे सारे सरवाइव कर रहे हैं। सो हुण साडे कोल ये जिहड़े 58 जंगल असीं लगाए ने, ये साडे कन्वीनर ने फॉरेस्ट मेकिंग दे विच, ते ये हुण सानू पूरा विश्वास हो गया भी जिदा हुण साडे कोल तां एक पक्के पैरीं असीं गल कर रहे हैं, असीं हुण कच्ची गल नहीं कर रहे, असीं हवा च नहीं छड रहे गल्लां, हुण साडे कोल रैकर्ड है, असीं दिखा सकते हैं पंजाब की धरती दे विच ही, जिते कहिंदे ने जी कुछ नहीं हो सकता, आ नहीं हो सकता, वह नहीं हो सकता, असीं करके दिखा रहे हैं ये हो सकता, ते इहदा खर्चा भी बहुत घट है, ते इहदी मेंटेनेंस भी बहुत घट है। ऐसी सरकार तो भी कोई हेल्प ले रहे हैं या सरकार साड़ी कोई हेल्प कर रही है इस मामले च, क्योंकि सरकार तो जदि सामने आवे तो बहुत कुछ हो सकता। पहला तो देखो जदों असी अभियान शुरू किया तो पंजाब सरकार के एनवायरमेंट मिनिस्टर के नाल साड़ी गल हुई, तो सानू इस गल की बड़ी खुशी है कि अमरिंदर सिंह सरकार ने यह साडे जिहड़े प्रोजेक्ट नू अडोप्ट किया, उन्होंने भी नारा मारिया कि 550 रुख हर पिंड च लगाए जाणगे, तो लगा भी रहे ने, तो सानू इहदा कोई ज्ञात नहीं है भी उहदी सर्वाइवेबिलिटी किन्नी है, तो उहदा की रिजल्ट हैगा सानू नहीं पता, क्योंकि साडे कोल उस किस्म दी सानू नहीं दे रहे भी तुसीं लगाओ जाके, वह साडे नाल सहयोग नाल नहीं चल रहा। उन्होंने देखो जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने सानू बूटे दिते ने, असीं जिहड़े पहले कुछ जंगल लगाए सीगे उन्होंने सानू बूटे अपनी नर्सरी तो फ्री दिते सीगे, ते असीं कुछ जंगल लगाए सी, पर अगेन मैं उही गल कहना चाहुंदा भी पंजाब दीआं जिहड़ियां लोकल प्रजातियां दे जिहड़े बूटे ने वो किते भी नहीं मिलते, ईवन पंजाब दी जिहड़ी सरकार दी चलाई हुई नर्सरी है उहदे विच 13-14 प्रजातियां तो वध बूटे नहीं हैगे। सो उन्हां दे हथ भी लिमिटेड ने, उन्हां कोल भी अपने रिसोर्सिज दी अपनी लिमिटेशन है, सो उन्हां वल्लों कोऑपरेशन सानू जरूर मिली है, पर ये सानू हुण अपने तरीके दे नाल आप ही सानू ये जिहड़ा ये सारा रिसोर्सिज बनाने पए ने, जिहड़े हुण असीं बूटे नर्सरी बना ली है, ते ये हुण असीं चाहुंदे आ। एक गल होर मैं एम्फसाइज करना चाहुंदा, असीं कल्ला सरकार दे उत्ते डिपेंड करके कहीए ना जी पंजाब दा एनवायरमेंट चेंज होगा, वह नहीं होना, तो जे लोग ये कहणगे जी इको सिख आ के सारा पंजाब दा माहौल चेंज कर दे, वह भी नहीं होना, ये भी मैं तुहाडे राहीं कहना चाहुंदा। ये जद तक हर सिख, हर पंजाबी, हर गुरु नानक नूं प्यार करन वाला बंदा ये अपने आप नूं निज उहदा इनवैसटड नहीं होएगा, अपने आप नूं वो इनवॉल्वड नहीं फील करेगा, भावें रिसोर्सिज फाइनैंशली, मैंटली, स्पिरिचुअली, फिजिकली, हर पक्षों जिहड़ा बंदा जे आप इनवॉल्व होएगा तां इह काम सिरे चढ़ना है। सो असीं तां पार्टनर्स लभदे आ जिन्हां जिहड़े जिहड़े साडे वांगू, SGPC भी मेरे ख्याल मेजर रोल अदा कर सकदी है। बिल्कुल कर सकदी है जी, असीं SGPC नूं अप्रोच किया हैगा, असीं प्रपोजल दित्ती है उन्हां नूं भी असीं चाहुंदे आ भी जिन्ने उन्हां दे गुरुद्वारे ने भी उन्हां च 550 रुख लगाए जाण, ते उन्हां ने जिहड़ी SGPC दी एग्जैक्टिव सी 2 हफ्ते पहलां, 1.5 हफ्ता पहलां उन्हां ने अनाउंस किया है कि असीं हर गुरुद्वारे दे बाहर 550 रुख लगावांगे, पर असीं हुण उन्हां नाल संपर्क बना के असीं ऑफर करदे हां, तुहाडे राहीं असीं ऑफर करदे हां भी भाई असीं इकट्ठे रल के चलण नूं तैयार हैगे हां। सो साडी एक्सपर्टीज़ अवेलेबल है, साडे फॉरेस्ट मेकरस तैयार खड़े ने, सो उन्हां वल्लों जदों सिग्नल आया असीं काम करन लई तैयार हाँ। दूजा, मैं एक आम आदमी थोड़े नाल संपर्क करना चाहता है, रुख लगवाना चाहता है, तो वह कितने संपर्क करे? साडे जिहड़े टैलीफोन नंबर वैबसाइट पर भी ने जी, तो फेसबुक पेज पर भी ने, तो हर पक्षों असी वी आर वेरी ओपन, जो मर्जी सानू कॉल करे, जो मर्जी सानू फेसबुक पर मैसेज भेजे, साडे फोन नंबर अवेलेबल ने, तो ईमेल भी भेज सकते हैं info@ecosikh.org, तो असी काम करने लई तैयार है जी। तो साडा टीचा है भी 1820 थावां दे उत्ते 550 रुखां दा जंगल अगले नवंबर के गुरपुरब तक, 2020 के गुरपुरब तक असी यह टीचा पूरा करना है। असी पहला इस साल करना चाहते थे पर क्योंकि साडा ये नवा एक्सपैरीमेंट सी, ते लोकां नूं विश्वास नूं बनाउण दे विच भी सानू टाइम लग्गिया, असी 58 हुण फॉरेस्ट बना चुके हैं, सानू हुण पूरा विश्वास है असी काम कर सकते हैं, हुण ये बस जारी रहेगा जद तक टीचा पूरा नहीं हुंदा। असी 10 लाख रुख लगाउणे ही लगाउणे ने, ये काम करना ही करना है। ठीक है।
ਇਹ ਸੀਗੇ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਬੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕੋ ਸਿੱਖ ਦੇ ਤਹਿਤ ਪੇੜ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਜੰਗਲ ਮਤਲਬ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ 'ਚ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦਾ, ਤਾਪਮਾਨ ਵੀ ਘੱਟ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ 10 ਲੱਖ ਰੁੱਖ ਲਗਾਉਣ ਦਾ ਟੀਚਾ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਦੂਜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ SGPC ਨਾਲ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, SGPC ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ 550 ਰੁੱਖ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪ੍ਰਜਾਤੀਆਂ ਦੇ 550 ਰੁੱਖ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। SGPC ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਹਰੀ ਝੰਡੀ ਦੇਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਇਸ 'ਚ ਵੀ ਤੇਜ਼ੀ ਆਏਗੀ ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਤਾਵਰਣ ਹੈ ਉਹ ਜਲਦ ਹੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਦਿਨੇਸ਼ ਗੋਇਲ, ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਉਮਾ ਯਾਦਵ ਦੇ ਨਾਲ, ਦੈਨਿਕ ਸਵੇਰਾ TV ਲਈ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ।